कैसा लग रहा है आपको? मच बेटर फीलिंग। अच्छा लग रहा है? अभी पेन कैसा है? पेन बिल्कुल ठीक है, मैं बैठ पाती हूँ आराम से। अच्छा, विदाउट एनी मेडिसिन, मतलब मेरा दर्द ठीक है अब ठीक है, दर्द ठीक है? बिल्कुल ओके। है। हाँ, आपको अब मैं यहाँ बैठ पाती हूँ। अच्छा, आपको यहाँ किसने मेरी मदर ने रेफ़र किया था मेरे को, उनको भी बैक पेन था, उनको भी बहुत रिलीफ है। अच्छा, मुझे भी बहुत रिलीफ है। रिलीफ है। थैंक यू। कुछ कहना चाहेंगे यहाँ के बारे में? हाँ जी, जिनको भी कोई भी प्रॉब्लम हो प्लीज़ सर के पास ज़रूर आएँ, क्योंकि विदाउट एनी मेडिसिन भी आप ठीक हो सकते हो। लोग आजकल बहुत मेडिसिन के पीछे ही भागते हैं, तो प्लीज़ मेडिसिन ना लें, सर के पास ज़रूर आएँ, थेरेपी लें, आप ज़रूर ठीक होगे।